21 दिसंबर सन 2012 जब सब लोग कहने लगे कि पृथ्वी का अंत होने वाला है, लेकिन उसके 3 दिन पहले यानी 18 दिसंबर सन 2012 वक्त था 11:25। उस दिन जोधपुर के आसमान में एक ऐसी रहस्यमय आवाज गूंजी जिसे सुन लोग डर के मारे अपने घरों से बाहर निकल गए। वो आवाज इतनी ज्यादा तेज थी कि अगर 1-2 मिनट और जारी रहती तो पूरे जोधपुर की खिड़कियों के कांच ब्लास्ट हो जाते, चकनाचूर हो जाते, या लाखों लोगों के कानों के पर्दे भी फट सकते थे। सिर्फ जोधपुर वालों को पता है उस दिन उनके साथ क्या बीता। कुछ ने कहा ये एलियंस की स्पेसशिप थी, तो कुछ का मानना था कि भारतीय वायु सेना कुछ सीक्रेटली टेस्ट कर रही थी। लेकिन हमारी एयरफोर्स ने यह साफ साफ कह दिया कि उस दिन हमारा कोई भी विमान आसमान में उड़ान नहीं भर रहा था। यहाँ तक कि खुद हमारी इंडियन एयरफोर्स भी हैरान थी, क्योंकि वो भी इस मिस्टीरियस साउंड का सोर्स लोकेट नहीं कर पा रहे थे, जो कि आज की हमारी टेक्नोलॉजी और सबकी समझ के परे की चीज थी। 18 दिसंबर 2012 11:25। इस दिन के बारे में अगर आज भी आप जोधपुर में रहने वालों से पूछोगे तो उनकी आंखों में उस दिन का डर और खौफ आपको आसानी से नजर आ जाएगा। देखिए, आज तक ये कोई नहीं जान पाया कि उस दिन आखिर जोधपुर में हुआ क्या था। वो मिस्टीरियस और रहस्यमय सोनिक बूम साउंड आखिर थी क्या? आज हम उसी रहस्य को अनलॉक करेंगे। लेकिन मुझे डर है इस बात का कि कहीं आपको जिंदगी भर के लिए एक हमिंग साउंड सुनाई ना देने लग जाए। आज की वीडियो को पूरा देखने के बाद शायद आप पहले जैसे इंसान नहीं रहोगे। मैं बहुत बड़ा रिस्क उठा के ये वीडियो बना रहा हूं। Where's that coming from? सन 2015 ब्रिस्टल यूनाइटेड किंगडम। सुबह के 11 बजे थे। लिंडा गेट्स नाम की एक औरत को अचानक अजीब सी बजिंग और धड़कती हुई आवाज का एहसास हुआ। ये कुछ ऐसा लग रहा था जैसे कहीं दूर कोई ड्रिल मशीन या एंगल ग्राइंडर चला रहा, लेकिन ये सिर्फ एक आवाज नहीं थी। लिंडा को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसके भीतर का कान कांप रहा। ये उसका पहला अनुभव था, वो भी द हम के साथ। फिर कुछ और दिन बीतते हैं। लिंडा ने इस साउंड को और ज्यादा नोटिस करना शुरू कर दिया। हालांकि यह हर समय सुनाई नहीं देता था। शुरू में उसने सोचा शायद पड़ोसी अपने घरों में मरम्मत का काम करवा रहे होंगे, लेकिन फिर उसने इस रहस्यमय आवाज को रातों में भी महसूस करना शुरू कर दिया, जिसके चलते वो इतना ज्यादा परेशान हो गए कि उसने अपना वाईफाई भी बंद करके देखा, अपनी फ्रिज को भी अनप्लग कर दिया, यहाँ तक कि उसने अपने घर की पूरी बिजली सप्लाई भी काट दी। लेकिन उस आवाज ने लिंडा का पीछा नहीं छोड़ा। उसके पति ने कहा, कहीं तुम पागल वागल तो नहीं हो गई? मैं भी तो इसी घर में रहता हूँ, मैंने तो वो आवाज कभी नहीं सुनी जो तुम सुन सकती हो। ऐसा क्या है तुम्हारे कानों में? देखिए, अब लिंडा को भी लगने लगा था कि शायद वो धीरे धीरे पागल हो रही है, लेकिन वो हमिंग साउंड जैसा अभी भी उसके कानों में लगातार बजे जा रहा था, जिससे अब वो इरिटेट होने लग गई थी। एक रात की बात है जब लिंडा रात के 2 बजे अपने बेड पर सोई हुई थी। अचानक फिर से वही हमिंग साउंड लो फ्रीक्वेंसी में उसके कानों में बजने लगा। इससे वो तंग आकर दरवाजा खोलती है, अपनी बालकनी में जाकर खड़ी हो जाती है। लेकिन उसने जब बाहर चारों ओर अपनी नजर घुमाई तो वो देखती है उसके आस पड़ोस के हर घर से एक या किसी घर में 2 जने बिल्कुल सेम लिंडा की तरह धीरे धीरे अपनी बालकनी पर आकर खड़े होने लगे, मानो जैसे वो लोग भी वही महसूस कर रहे थे जो लिंडा कर रही थी। अब लिंडा को लगा कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो अजीब हो रहा है। वो भी कुछ चुनिंदा लोगों के साथ, सबके साथ नहीं। क्यों ये डरावनी आवाज शहर के बाकी लोग नहीं सुन पा रहे थे जो लिंडा सुन पा रही थी? अब इसी के चलते आखिरकार एक दिन लिंडा अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती करने वाली थी, जो उसे बर्बादी की चौखट तक ले आई। क्योंकि उसने यूं ही एक दिन अपने लैपटॉप को ओपन किया और उसने गूगल सर्च किया, और उसी गूगल सर्च ने उसे तहस नहस कर दी। उसने गूगल पर अपने शहर नॉर्थ ब्रिस्टल नाम के आगे स्ट्रेंज हमिंग साउंड लिखकर सर्च कर दिया, तो वो गूगल के रिजल्ट्स देखकर हक्की बक्की रह गई। Mysterious sound heard through parts of Fort Greene, Brooklyn has been driving some people we are told crazy. Yeah, it's maddening, profoundly annoying. As you hear the noise, it's hard to make out what it is. Rural Oklahoma and Lincoln County say is driving them up the wall. These are some spooky, unexplained sounds.
What is going on out there? In 2016, bizarre sounds were heard all over. This creepy high-pitched noise had everyone in Forest Lake, Oregon baffled. It's so loud. It's coming from the outside of my property. The source of that noise is still unclear. High-pitched squealing. अब उसे बिल्कुल यकीन हो गया कि यह उसका वहम नहीं था। सच में कोई एक ऐसा मिस्टीरियस साउंड था जो शहर के 4 से 10% लोग सुन पा रहे थे, वो भी दशकों से। और अब लिंडा भी उस मिस्टीरियस साउंड की चपेट में आ चुकी थी। उसने इंटरनेट पर यह मैप देखा। मैप में जो ये आप डॉट्स देख रहे हो, ये वो इलाके हैं जहां पर दशकों से लोग इस मिस्टीरियस हमिंग साउंड की घटना रिपोर्ट करते आ रहे हैं। द हमिंग साउंड के अलावा और भी अजीबोगरीब आवाजें जो कि कैमरा में भी रिकॉर्ड हो गई। वो मिस्टीरियस साउंड आ कहां से रहा है, उसका सोर्स कहां है, किसी को भी नहीं पता, गवर्नमेंट्स को भी नहीं। यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंडियन ओशन, साउथ अमेरिका, चाइना, इंडिया, रशिया, ये साउंड अभी भी दुनिया के हर कोने में सुनाई दे रहे हैं। देखिए, मैंने भी कुछ सालों पहले इंडिया में बहुत से लोगों को ये हमिंग साउंड की शिकायत करते हुए देखा है। मेरे कुछ जानकार थे जो हमेशा कहते रहते थे कि हमें कुछ हम जैसी आवाज सुनाई देती रहती है, लेकिन मैंने तब ध्यान नहीं दिया, उसे इग्नोर कर दिया। क्या आपने भी कभी इस आवाज यानी का जिक्र करते हुए सुना है, जिसे आपने तब इग्नोर कर दिया था लेकिन आज से आप इग्नोर नहीं कर पाओगे? कहीं ऐसा तो नहीं आपको भी ये आवाज सुनाई देती हो? अगर आपको ये मिस्टीरियस हमिंग साउंड सुनाई दे रही है तो मेरा यकीन मानिए आप बिल्कुल भी पागल नहीं हो, क्योंकि आप दुनिया की उस 4% पॉपुलेशन से हो जिन्हें ये साउंड अब भी सुनाई दे रही है। देखिए, इस मिस्टीरियस साउंड का कारण ज्यादातर लोग अमेरिका को बताते हैं, बिकॉज अलास्का में जब से यूएसए ने सीक्रेटली हार्प रिसर्च फैसिलिटी बनाई, तब से ये मिस्टीरियस हमिंग साउंड लोगों ने और भी ज्यादा रिपोर्ट किया। हार्प फैसिलिटी 33 एकड़ में फैली हुई है, जहां 180 हाई फ्रीक्वेंसी एंटीना लगे हुए हैं। ये एंटीनास हाई पावर रेडियो फ्रीक्वेंसी को अर्थ की आउटर एटमॉस्फेयर लेयर में ट्रांसमिट करते हैं, और लोगों का मानना है कि जो ये हार्प द्वारा रेडियो फ्रीक्वेंसीज को ब्लास्ट किया जा रहा है, इसकी वजह से लोगों के दिमाग में डिस्टरबेंस हो रही है। लेकिन साइंटिस्ट इस कंस्पिरेसी पर यकीन नहीं करते, और ना ही मैं करता हूं, पता लग जाएगा। डिस्क्लेमर, वीडियो में दिखाई गई सभी घटनाएं सच्ची हैं। अगर इसका आपके ऊपर अच्छा या बुरा प्रभाव पड़ता है तो उसके लिए हमारा यह चैनल या मैं जिम्मेदार नहीं होऊंगा। फोन आपके हाथ में है, इस वीडियो को देखना या ना देखना वो भी आपके हाथ में है। शायद ये वीडियो आपके लिए डरावना वहम या नाइटमेयर बन सकती है, बस प्लीज उस वहम को अपने ऊपर हावी मत होने देना, नहीं तो आपके कान हमेशा के लिए कांपते रहेंगे, क्योंकि मैं आपको आगे ऐसी फ्रीक्वेंसी सुनाने वाला हूँ जो शायद आपने जिंदगी में कभी नहीं सुनी होगी। बस तब आवाज कम कर लेना, नहीं तो उसका वहम आपको जिंदगी भर के लिए ले डूबेगा। 1970s की बात है। रात गहरी थी। इंग्लैंड के शहर ब्रिस्टल में लोग अपने रोजमर्रा की जिंदगी जी रहे थे। सब कुछ ठीक लग रहा था। लोग अपने अपने बिस्तरों में रात को डूबे हुए थे। सारा शहर जैसे सांस रोककर सोया हुआ था, और फिर अचानक एक रात जैसे किसी ने धरती की दिल की धड़कन थोड़ी सी बढ़ा दी हो। एक धीमी सी गूंज ने हवा को चीर दिया। वो आवाज ना तो तेज थी ना तेज तान, बस एक गहरा रंबल साउंड अंधेरे में फैलता चला गया। ये आवाज कोई साधारण शोर नहीं थी, एक धीमी लगातार गूंजती हुई गहरी हमिंग साउंड, जैसे कहीं दूर से धरती के भीतर से आ रही हो, धरती के अर्थ के सेंटर से आ रही हो। जब वो आवाज धीरे धीरे उठी तो घर की खिड़कियां कांपने लगी। पालतू जानवर बेचैन हो उठे, और कुछ लोग बेकरार होकर पलटकर बिस्तर पर बैठ गए और अपने कानों को ऐसे पीछ लिया। जिनको ये आवाज सुनती थी वो अक्सर कहते थे ये आवाज सिर्फ कानों में नहीं, अंदर तक बैठ जाती है। देखिए, शुरुआत में लोगों ने इसे नजरअंदाज किया, सोचा कि शायद कोई मशीन होगी जो दूर कहीं चल रही होगी, या उनके कानों का धोखा, क्योंकि यह आवाज सबको नहीं सुन रही थी, सिर्फ कुछ चुनिंदा लोग इसे सुन पा रहे थे। पर फिर धीरे धीरे शहर के वो चुनिंदा दर्जनों लोग एक ही आवाज की शिकायत करने लगे। हर रात वही धीमा रहस्यमय कंपन उनकी नींद में खलल डालने लगा। अब अखबारों के पन्ने इस हेडलाइन से भरने लगे। ब्रिस्टल इवनिंग न्यूज की अखबार में यह न्यूज छपने लगी, जिसका टाइटल था द मिस्टीरियस हमिंग साउंड दैट किल्स स्लीप, द साउंड ऑफ हेल, नर्क की आवाज। अब न्यूजों में भी छपने लगा कि लोगों को कुछ अजीब सी
एक रहस्यमय आवाज सुनाई देती है और उन्हें हमेशा परेशान कर रही है। लेकिन समय बीतने के साथ साथ ये आवाज कुछ लोगों के लिए असहनीय बन गई। कहा जाता है कि लगातार उस आवाज को सुनते सुनते लोग मानसिक रूप से टूट गए और 2 लोगों ने आत्महत्या तक कर ली। आज भी ब्रिस्टल शहर के निवासी कहते हैं कि वो ब्रिस्टल हम साउंड पूरी तरह से कभी भी गायब नहीं हुई। 4 से 10% अभी भी वहां रहने वाले लोग इस साउंड को सुन पा रहे हैं। मानो ये ऐसी गुत्थी हो जिसका जवाब विज्ञान के पास भी नहीं है। दुनिया के कई कोनों में वही गूंजती हुई आवाज सुनाई देती है, कभी समंदर के पास तो कभी दूर दराज कस्बों में। लेकिन इसे लोकेट करना और इसका सोर्स पता करना, इसे ढूंढना कि ये आवाज आ कहां से रही है, लोग कोशिश करते हैं लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आता। अब बारी आती है इन आवाजों की। दोस्तों, क्या आपको ये आवाज सुन रही है? ध्यान से सुनो अपने हेडफोन लगा के। In Sweden, this sure sounds like a trumpet. In Michigan, another trumpet-like sound. This spooky noise was heard in Finland. And now it's happening again across the river from Detroit and Windsor, Canada. The mystery is really freaking people out. When it comes in really hard. It shakes windows, it rattles dishes, it makes pictures go crooked on the wall. Residents northeast of Oklahoma City are saying a loud, shrill noise is keeping them up at night. It is so loud and shrill. It's just this really annoying sound. It's so loud, and so it's been going all day and all night. अब आप सोचो कि ये लो रंबलिंग साउंड अगर आपको हर वक्त सुनाई दे तो आपको कैसा फील होगा। ऐसी ही कुछ आवाज ने दुनिया भर के लोगों को परेशान कर रखा है, तबाही मचा रखी है। बड़े शहर से लेके छोटे गांव तक हर तरफ ये आवाज है, लेकिन सुन पाते हैं तो सिर्फ कुछ चुनिंदा लोग। जिन लोगों को ये मिस्टीरियस साउंड सुनता है उनके लिए ये खतरे की घंटी है और ये उन लोगों की जिंदगियों को बहुत ज्यादा अफेक्ट कर रहा है। वो सिर्फ इस आवाज को सुनते नहीं, वो इसे फील करते हैं। वो इस साउंड को अपनी पूरी बॉडी में डिटेक्ट करते हैं और इसी ना रुकने वाले मिस्टीरियस साउंड को और हमेशा डिस्टर्ब करने वाले साउंड को ये लोग अक्सर बोला करते हैं द हम। सन 1991 टाउस, न्यू मैक्सिको सिटी ऑफिशियल्स को अचानक कुछ कंप्लेंट्स आने लगी। कुछ लोगों की शिकायत थी कि कोई अजीब सा साउंड उन्हें लगातार सुनाई दे रहा है जो उन्हें रातों को सोने नहीं दे रहा। प्लीज इसका कुछ करिए, जो भी इस साउंड को निकाल रहा है उसे बंद करवाइए। और जैसे ही मीडिया को इसके बारे में पता चला तो इसके चर्चे इंटरनेशनली फैल गए। फिर सिटी ऑफिशियल्स ने इसके ऊपर सर्वे करवाए और सर्वे में पता चला करीब 4 से 5% पॉपुलेशन जो टाउस शहर में रहती थी उन्हें भी ये सिमिलर आवाज सुनाई देती है। This paper from the University of Oklahoma 12 years ago links the sound to a U.S. military program that uses VLF, very low frequency radio, and aircraft to communicate with nuclear submarines underwater. लेकिन जो लोग ये आवाज सुन पा रहे थे उनके लिए ये चिढ़ने वाली आवाज नहीं, उससे भी कई ज्यादा प्रॉब्लमेटिक बन चुकी थी। टाउस के लोगों ने बताया हमिंग साउंड की वजह से उन्हें अब फिजिकल सिम्टम्स होने लगे थे, जैसे कि स्लीपलेसनेस, नोजिया, नर्वसनेस और लोग बहुत ही एंग्शियस और डिप्रेस रहने लगे। बात जब यूएस गवर्नमेंट के पास पहुंची तो एक टीम बनाई गई जिन्हें ये सख्त निर्देश थे कि पता लगाओ ये साउंड आ कहां से रही है। यूएस गवर्नमेंट ने इसे वेरीफाई करने की भी कोशिश की, लेकिन लो फ्रीक्वेंसी इक्विपमेंट होने के बावजूद भी यूएस ऑफिशियल्स को कुछ भी सुनाई नहीं दिया। इक्विपमेंट की सुइयां हिल रही थी बट उनके कानों में कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, क्योंकि शायद वो ऑफिशियल्स उन 4% लोगों में से नहीं थे। Imagine being plagued by this sound, a loud annoying hum that grinds away incessantly, day after day, night after night. देखिए अब सवाल ये है कि अगर ये हमिंग साउंड किसी बाहर वाली चीज से नहीं आ रहा है तो शायद ये हो सकता है जो सुनने वाला है उसी की बॉडी के अंदर से ही ये आवाज ओरिजिनेट हो रही हो। इसका मतलब ये शायद टिनाइटस हो सकता है। टिनाइटस एक रेयर कंडीशन होती है जिससे लोगों को अपने कानों में रिंगिंग साउंड सुनाई देती है, या सिंपल भाषा में हम इसे कान बजना भी कहते हैं। लेकिन हमिंग साउंड तो एक लो फ्रीक्वेंसी बेस्ड साउंड है, लेकिन टिनाइटस या जब कान बजते हैं तो हमें तेज तीखी आवाज सुनती है। इसका मतलब ये जो हमिंग साउंड है इसका टिनाइटस से कोई लेना देना नहीं। देखिए एक ही घर में अगर एक इंसान को हमिंग साउंड सुनाई दे रही है इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि दूसरे बंदे को भी ये आवाज सुनाई दे। यही बात एप्लीकेबल होती है जगह के लिए भी। किसी को तो दूर दराज इलाके में भी ये मिस्टीरियस हमिंग साउंड सुनाई देती है तो किसी को ये शहर की चहल पहल में भी
हमिंग साउंड सुनाई नहीं देती। देखिए कुछ केसेस में तो ये भी हुआ है कि कुछ लोगों को कुछ सालों तक या कुछ को महीनों तक ये हमिंग साउंड सुना, लेकिन फिर मिस्टीरियसली वो साउंड गायब हो गया और इसका जवाब किसी के पास भी नहीं है कि ये क्यों हुआ। हाँ, एक बात पक्की है, पूरे वर्ल्ड में अलग अलग जगह पर इस अनएक्सप्लेन्ड साउंड को नोटिस किया गया था और आज भी किया जा रहा है। विंस्टर ओंटारियो जो कनाडा के बॉर्डर पर है, वहां की काउंसिल को करीब 22,000 लोगों ने कॉल करके कंप्लेंट की कि उन्हें लगातार एक मिस्टीरियस हमिंग साउंड परेशान कर रहा है। इसलिए यूनिवर्सिटी ऑफ विंडसर के कुछ रिसर्चर्स जब इसकी छानबीन करते हैं तो उन्हें पता चला यह मिस्टीरियस हम साउंड पास ही के जुग आइलैंड से कनेक्ट थी। जुग आइलैंड डिट्रॉइट रिवर के अंदर एक छोटा सा आइलैंड है जिस पर बहुत सारी इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज होती रहती थी। यूनिवर्सिटी के उन रिसर्चर्स के अकॉर्डिंग जुग आइलैंड पर जो ये यूएस स्टील प्लांट है, उनके फर्नेस बहुत ज्यादा नॉइस कर रहे हैं जिसे लोग हमिंग साउंड का नाम दे रहे हैं। खैर, रिसर्चर्स खुद जाकर उस जुग आइलैंड पर इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाए क्योंकि जुग आइलैंड यूएस सॉइल पर था। यूएस गवर्नमेंट से कोई भी कॉर्पोरेशन ना मिलने की वजह से उनकी स्टडी को बीच में ही रोकना पड़ा। देखिए अब तक ऑल अक्रॉस द ग्लोब, चाहे वो स्कॉटलैंड हो या ओकलैंड, कोकोमा, इंडियाना और भी बहुत सारी जगह से इस हमिंग साउंड की रिपोर्ट सामने निकल कर आई है और उसी के साथ इसको एक्सप्लेन करने के लिए अलग अलग थ्योरीज भी निकल कर आ रही है। कुछ लोगों का मानना है इस मिस्टीरियस साउंड के पीछे यह बिजली के खंभे हैं जिनकी तारों से ये आवाज आ रही है। शायद आपने भी वो आवाज सुनी हो। तो कुछ कहने लगे पक्का ये कोई एलियंस का यूएफओ है जो इनविजिबल है, और कुछ थोड़ा साइंटिफिकली अप्रोच लेते हैं और उनके अकॉर्डिंग ये कुछ नहीं, सिर्फ एक मास हिस्टीरिया का केस है। थ्योरीज ये भी हैं कि ये हमिंग साउंड साइकोलॉजिकली एम्पलीफाइड हो रही है, क्योंकि पॉसिबिलिटी ये भी है कि जो लोग इस साउंड को रिपोर्ट कर रहे हैं वो उन लोगों के पास रहते हों जो पहले से ही इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। देखिए इन सभी प्रकार के मिस्टीरियस साउंड पर जो कि लोगों ने ऑल ओवर द वर्ल्ड सुनी है, इन पर साइंटिस्ट ने अपनी अपनी एक्सप्लेनेशन सामने रखी है। जैसे कि सिएटल में वॉशिंगटन साइंटिस्ट ने प्रपोज किया कि यह हमिंग साउंड प्लेन फिन मिडशिपमैन फिश की वजह से सुनाई देती है, क्योंकि जब ये मेल फिश अपने लिए बंदी ढूंढ रहे होते हैं तो वो फीमेल्स फिश को अट्रैक्ट करने के लिए इस तरह की हमिंग साउंड जनरेट करते हैं। एक बार सुनिए। ये एक तरह से उनका कम्युनिकेशन करने का तरीका है। गर्मियों की रातों में जब ये मेल मछली आवाजें निकालती है तो ये लो फ्रीक्वेंसी साउंड समंदर के ऊपर कश्तियों से टकराकर तट तक पहुंच जाती है, जिससे ये और भी ज्यादा एम्पलीफाई हो जाती है। देखिए ये हमिंग वाला सिलसिला चालू हुआ था इंग्लैंड के ब्रिस्टल शहर से, जब वहां के लोगों ने कंप्लेंट किया कि ये साउंड रातों को उन्हें सोने नहीं देता। खैर ये सिलसिला तब खत्म हो गया, लेकिन 2015 में ब्रिस्टल के लोगों को अचानक फिर से एक और हमिंग साउंड सुनाई पड़ता है, लेकिन इस बार साइंटिस्ट के पास ऑलरेडी कुछ जवाब थे। जैसे कि रिसेंट स्टडी में यह पता चला है कि समुद्री लहरें और जो लहरें तल पर मूव करती हैं उससे माइक्रो अर्थक्वेक जनरेट होते हैं, यानी माइक्रो भूकंप उत्पन्न होते हैं। बदले में इन कांस्टेंट वाइब्रेशन से हमिंग साउंड पैदा होती है। इस थ्योरी को उन्होंने 2017 में इंडियन ओशन में सेस्मिक इक्विपमेंट लगाकर कंफर्म भी कर लिया था। साइंटिस्ट ने पाया कि यह बेसिकली एक ऐसा साउंड है जो धरती खुद से उत्पन्न करती है, यानी ये अर्थ का साउंड है, जैसे अर्थ सांस ले रही हो। लेकिन धरती का वो साउंड बिल्कुल नामात्र होता है और आम इंसान की सुनने की क्षमता से 10,000 गुना कम। और जरूरी नहीं है जो लोगों को हमिंग साउंड सुनाई देता है वो धरती वाला ही हो। ये एक मिस्टीरियस फिनोमेना है जिसका जवाब है ही नहीं। देखिए कुछ इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स के अकॉर्डिंग अंडरग्राउंड ऑयल पाइप से भी आ रहा है। अब किसको पता किसके घर के नीचे से ऑयल पाइप जा रही है, और जब भी उसमें प्रेशर जनरेट होता है तो वो साउंड निकलता है जो वाइब्रेट होकर धरती के ऊपर आ जाता है। क्योंकि जब से दुनिया का इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, यानी जब से अंडरग्राउंड पाइप्स डालना शुरू की गई, तब से ही ये हमिंग साउंड ज्यादा सुनाई देने लगे हैं। एक और थ्योरी के हिसाब से जब से लोगों ने एंटीबायोटिक्स लेनी शुरू की है, क्योंकि एंटीबायोटिक्स ऑटोटॉक्सिक होती है और वो कान की इनर लेयर को डैमेज कर सकती है, और शायद इसी वजह से लोगों को हमिंग साउंड सुनाई दे रहा हो। वैसे तो माना जाता है टिनाइटिस तीखी आवाज होती है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है एक नए प्रकार की टिनाइटिस हो जिसे आज तक डॉक्टरों ने डिस्कवर ही नहीं किया। जो लोग कहते हैं ये आवाज हमारी बॉडी के अंदर से आ रही है, इस पर एक रिसर्च हुई थी कि ये एप्पल के जो ये नॉइस कैंसलेशन ईयरफोन होते हैं, जैसे कि मेरे पास ये एप्पल का एयरपॉड प्रो 2 है, इसके अंदर एक्टिव नॉइस कैंसलेशन है। जैसे ही मैं इसको चालू करता हूँ तो मुझे बाहर कुछ भी सुनाई नहीं देता। तो जिन्हें ये हमिंग साउंड सुनाई देता था उनके ऊपर इन एयरपॉड्स का इस्तेमाल किया गया और नॉइस कैंसलेशन को चालू कर दिया गया, तो सच में उनको वो हमिंग साउंड सुनना बंद हो गई। तो इसका मतलब तो यही है कि ये हमिंग साउंड बॉडी के अंदर से नहीं कहीं बाहर से आ रही है। ये एक नेचुरल फिनोमेना है और इसी तरह के नेचुरल साउंड धरती निकालती है, जिन्हें लोकेट करना
इम्पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल जैसे जोधपुर में 2012 में साउंड निकला, वो साउंड था क्या? हिंदुस्तान के साइंटिस्ट भी आज तक उसे नहीं समझ पाए। या फिर जैसे लोग एलियंस का दावा करते हैं, हो सकता है एलियंस की यूएफओ हो या कोई भी ऐसी टेक्नोलॉजी जिसे हम आम इंसान कभी नहीं जान पाएंगे। ये साउंड्स आ कहां से रही हैं? देखिए, ऐसा भी हुआ है जिन लोगों को ये हमिंग साउंड सुनाई देता था और जब उन्होंने अपने ब्रेन को स्कैन करवाया तो उन्हें पता चला कि उनके दिमाग में एक ट्यूमर था जिसकी वजह से ऑडिटरी नर्व प्रेस हो रही थी और उनका ऑपरेशन होने के बाद वो हमिंग साउंड हमेशा के लिए गायब हो गया। इसका मतलब द हमिंग साउंड वार्निंग सिग्नल भी हो सकता है, किसी बीमारी का या किसी ट्यूमर का, और कोई ऐसा ट्यूमर भी हो सकता है जिसे आज तक डॉक्टर्स ने डिस्कवर ही नहीं किया जो हमिंग साउंड निकाल रहा है। पर उनका क्या जिन्हें ये हमिंग साउंड बाहर से सुनाई दे रहा है और नॉइस कैंसलेशन ईयरफोन लगाने पर बंद हो गया। कुछ लोगों ने तो बिना डॉक्टर से जांच करवाए इस हमिंग साउंड को भूतिया आवाजें डिक्लेयर कर दी। हो भी सकता है पैरानॉर्मल कुछ भी हो सकता है आपके आसपास कोई ऐसी रूह भटक रही हो जिसकी वजह से आपको वो साउंड सुनाई दे रहे हैं। खैर, मैं कंस्पिरेसी नहीं फैला रहा, लेकिन सच में लोग इन आवाजों से इतना ज्यादा परेशान हो रहे हैं जिनसे वो खुद की जान ले रहे हैं। आज की इस वीडियो के बाद हो सकता है जिन्हें ये आवाजें सुनाई दे रही हों पहले से ही, या जिनको सुनाई नहीं भी दे रही थी, शायद उन्हें भी ये वहम हो जाए। पर प्लीज इस वहम से दूर रहना, नहीं तो ये आपकी जिंदगी बर्बाद कर देगा। और जिनको ये आवाज सुनाई दे रही थी उनसे पूछिए और उनसे बात करिए और हो सके तो उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाइए। हो सकता है कोई ऐसी बीमारी भी हो जो आज तक डिस्कवर ही नहीं की गई हो। और हाँ, देखिए, आज भी दुनिया के कोने कोने में लोगों को यह रहस्यमय हमिंग साउंड सुनाई दे रही है। कुछ लोगों के लिए ये एक परेशानी है तो कुछ लोगों के लिए उनके स्वास्थ्य पर आने वाली अर्ली वार्निंग। लेकिन आज तक कोई ठोस वजह नहीं मिली कि ये हम साउंड आ कहां से रही है, इसका सोर्स क्या है, इसका कारण क्या है। इसके अलावा और भी अर्थ के बैकग्राउंड साउंड ये क्यों आते हैं। कुछ लोगों ने इस मिस्टीरियस साउंड को रिकॉर्ड करने की भी कोशिश की जो वो अक्सर अपने कानों से सुनते थे, पर उस रिकॉर्डिंग में कुछ नहीं नजर आता था, ना सुनाई देता था। सिर्फ इंसानी सुनने की क्षमता में जो गूंज आती थी वही वहां मौजूद थी। रहस्य में चीजें ऐसी ही होती हैं, वे सवाल छोड़ जाती हैं। कई साल गुजरे, फैक्ट्रियां बंद हुई, सड़कों को ठीक किया गया, पर कभी कभी जैसे किसी पुराने रिकॉर्ड की सुई घूम जाती है, वो गूंज वापस लौट आती है। कुछ लोग कहते हैं यह धरती की सांस है और कुछ तो बस धीरे से मुस्कुराकर कहते हैं यदि तुम इसे सचमुच सुन सकते हो तो ये तुम्हें बुला रही है। अगर वो हम जैसी आवाज अभी भी आपको सुनाई दे रही है तो समझ लो तुम्हारा नाम भी लिया जा चुका है, उसी जगह से जहां चीखें दबी रह जाती हैं। ओवर एंड आउट।